न पाकिस्तान हटा पाएगी मोदी को, न कांग्रेस हटा पाएगी मोदी को। पाकिस्तान के लिए, इमरान खान के लिए मोदी छोटा आदमी है, कांग्रेस के लिए मोदी नीच आदमी है, मगर करोड़ों भारतीयों के लिए मोदी गरीबों का आदमी है। वे हम सब जन साधारणों में से एक है। स्टार्ट योर करियर विद अस। अगर आप भी बनना चाहते हैं एंकर और रिपोर्टर, वीडियो एडिटर, कैमरामैन या फिर स्क्रिप्ट राइटर, तो हमें संपर्क करें।